केंद्रीय नारकोटिक्स ब्यूरो सीबीएन की मध्य प्रदेश इकाई ने मादक पदार्थों के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान के तहत एक बड़ी सफलता हासिल की है। सीबीएन की संयुक्त टीम ने देर रात उज्जैन रेलवे स्टेशन पर एक विशेष प्रवर्तन कार्रवाई करते हुए भारी मात्रा में अवैध मादक पदार्थ जब्त किया है। ट्रेन के जनरल कोच से गिरफ्तार किए गए आरोपी के पास से करीब 1 किलोग्राम हीरोइन बरामद की गई। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में जब्त की गई इस हीरोइन की कीमत करोड़ों रुपए आंकी जा रही है। इस पूरी कार्रवाई की पृष्ठभूमि खुफिया इनपुट पर आधारित थी। सीबीएन टीम को पुख्ता जानकारी मिली थी कि राजस्थान के प्रतापगढ़ का एक निवासी शिप्रा एक्सप्रेस ट्रेन संख्या 22911 के माध्यम से अवैध हीरोइन की एक बड़ी खेप लेकर पश्चिम बंगाल के हावड़ा की ओर जा रहा है। सूचना की गंभीरता को देखते हुए तत्काल सीबीएन के नीमच, उज्जैन व इंदौर कार्यालयों के अधिकारियों को मिलाकर एक संयुक्त निवारक टीम का गठन किया गया। इस टीम ने उज्जैन रेलवे स्टेशन पर रणनीतिक रूप से मोर्चा संभाला।